ये गाड़ी मेरे पास 5 दिन पहले आई थी। कस्टमर का इसमें कंसर्न था कि गाड़ी मिसिंग कर रही है। उस टाइम मैंने इस पे एक लैपटॉप कनेक्ट किया, हमें अपस्ट्रीम O2 सेंसर का DTC आया था और फर्स्ट सिलेंडर मिसिंग का था। मैंने अपस्ट्रीम O2 से ऑक्सीजन सेंसर को चेंज करवाया और सिलेंडर फर्स्ट का स्पार्क प्लग और इग्निशन कॉइल को रिप्लेस कर दिया। गाड़ी 5 दिन के बाद फिर रिपीट हुई, हमारे पास आई। कस्टमर का कंसर्न था कि गाड़ी अभी भी झटके ले रही है और अभी 5 दिन तक कोई दिक्कत नहीं थी, चल रही थी अच्छी। फिर मैंने इसमें एक लैपटॉप कनेक्ट किया, इसमें P0420 का DTC मिला। ये कैटलिक का था। कैटलिक में मैंने मिट्टी चेक किया, प्रॉपर था, इसमें एग्जॉस्ट कहीं लीक नहीं था। मफलर भी मैंने चेक किया, कोई इम्पैक्ट नहीं था। उसके बाद हमें मल्टी सिलेंडर में फायर दिखा रहा था, तो मैं इस पर सबसे पहला हमारा डाउट गया कि इसका एक बार इंजेक्टर टेस्ट करके देखें। फिर मैं इसके ऑलरेडी बदल चुका था इग्निशन कॉइल और स्पार्क प्लग, तो इसलिए उस पर तो हमारा डाउट था नहीं, कुछ ऐसा नया भी लगा था 5 दिन पहले। तो फिर मैंने इसमें इंजेक्टर टेस्ट किया, वो इंजेक्टर टेस्ट आपको दिखा रहा हूँ। फर्स्ट नंबर, सेकंड, थर्ड। इंजेक्टर टेस्ट करने के बाद जो मेरा फर्स्ट सिलेंडर का था इंजेक्टर, वो देखिए, और सेकंड और थर्ड देखिए, इसका कंपैरिजन करेंगे आप तो जो फर्स्ट सिलेंडर का है वो थोड़ा कम स्प्रे कर रहा है, क्योंकि आप ब्लैंक पेज एक लीजिएगा, उस पर स्प्रे करिएगा तो इक्वल आपको नहीं दिखेगा। ये जो कम रहेगा वो अलग, सिलेंडर फर्स्ट का देखिए कम। और मैं इससे पहले 5 दिन पहले जब गाड़ी आई थी तो ये अपस्ट्रीम O2 सेंसर चेंज कर दिया था, ये स्पार्क प्लग और इग्निशन कॉइल चेंज कर दिया था। और जो अभी अब चेंज करना है, ये हमारा फर्स्ट नंबर इंजेक्टर है, और इंजेक्टर को हम चेंज करके देखेंगे, उसके बाद ट्रायल करेंगे गाड़ी को। ये DTC आने पे क्या क्या पॉसिबल है कि आपको चेक करना चाहिए, तो आपको सबसे पहले इम्प्रॉपर स्पार्क प्लग चेक करना चाहिए, इनसफिशिएंट कंप्रेशर, इनकरेक्ट फ्यूल प्रेशर, इंजेक्टर सर्किट ओपन या शॉर्ट, फ्यूल इंजेक्टर चेक करना चाहिए, इनटेक ईयर कहीं से हमारा लीक तो नहीं है, इग्निशन सिग्नल कहीं से हमारा शॉर्ट तो सर्किट तो नहीं है, या फिर लैक ऑफ फ्यूल कहीं से हो रहा है, या सिग्नल प्लेट या ऑक्सीजन सेंसर जो है AF सेंसर है वो ऑक्सीजन सेंसर है। इनकरेक्ट PVC हाउस कनेक्शन, उसको भी चेक कर लेना चाहिए, या फिर कहीं हमारा गलत जगह तो कोई पाइप कुछ दूसरे में नहीं फिटिंग है या तो डैमेज है, क्योंकि ये DTC आने पे ये पॉसिबल है कि फेलियर हो सकता है। तो आपको प्रॉपर स्टेप बाय स्टेप चेक कर लेना है। हमारा जो फॉल्ट है इसी में मिल जाएगा कहीं ना कहीं। तो इस टाइम हमें इंजेक्टर पे मिला है, फ्यूल इंजेक्टर फर्स्ट सिलेंडर का, तो मैं वो रिप्लेस कर रहा हूँ और अब गाड़ी को मैं ले जाऊँगा ट्रायल के। फाइनली गाड़ी को मैं ट्रायल पे अब ले आया हूँ और गाड़ी को 10 किलोमीटर चला चुका हूँ। अभी गाड़ी में कोई प्रॉब्लम नहीं है और जो पहले मिसिंग करती थी वो भी सही हो गई।